नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ये एक वीवो के फ़ोन का चार्जिंग पत्ता है जिसमें किसी मोबाइल टेक्नीशियन भाई ने इसमें जैक डाला है, बट ये जैक प्रॉपर नहीं डाला है। चलिए दोस्तों, आज हम आपको इसमें प्रॉपर जैक लगा के दिखाते हैं। वीडियो में बने रहेगा। जैसा कि देख रहे हो दोस्तों, हमने इसमें प्रॉपर जैक लगा दिया। आप देख पा रहे होंगे।